बर्फीले वादियों के बीच एक्सप्रेस ट्रेन तेज रफ्तार से दौड़ रही थी और अंदर सभी यात्री गर्मा गर्म चाय का मजा ले रहे थे। लेकिन एक टनल पार करते ही ट्रेन अचानक रुक गई और डोरेमोन ट्रेन में घुस आया। डोरेमोन ने ड्राइवर को मारकर इंजन पर कब्जा कर लिया। फिर सभी लोग मौत के डर से रोने लगे। इंटेलिजेंस को खबर मिलते ही वह सेना को अलर्ट करती है। तभी फुरफुरी नगर का एक मोटू हेलीकॉप्टर लेकर निकलता है। हेलीकॉप्टर ट्रेन के ऊपर आते ही छलांग लगा देता है। उसके छत पर उतरते ही डोरेमोन लगातार उस पर गोलियां चलाने लगता है, पर मोटू बचते हुए जवाबी फायरिंग करता है और उसे वहीं पर ढेर कर देता है। सभी की जान बच जाती है, लेकिन किसी ने मोटू को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए।